السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی فی مقدس کتابہ فی القرآن المجید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. وقال تبارك وتعالى في مقام اخر، بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، امين يا رب العالمين. حضرات بزرگان دین، نوجوان دوستو، عزیز بچو، الحمدللہ قرآن کی تلاوت اور مختصر سی حمد و ثنا کے بعد میں آپ کے سامنے ایک حدیث کو لے کر بیٹھا ہوں. قبل اس کے کہ میں وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کروں، میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کی ہے اس کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دوں. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ، اے ایمان والو، تم اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کرو، توبتن نصوحا، مگر سچی توبہ. اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے سچی توبہ کرو گے، عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، اللہ تبارک و تعالی قریب ہے کہ تمہاری سچی توبہ کی بدولت تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا اور اس کے بدلے کے طور پر اللہ تمہیں جنتوں میں داخل فرمائے گا. یہ جو واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، اس واقعے کا لب لباب بھی توبہ اور استغفار ہی ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ واقعہ، قصہ اور کہانی میں بڑا درس اور بڑی نصیحت کی بات ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو ہمارے سامنے 30 پاروں کی شکل میں قرآن ہے اسے نازل فرمایا، 1/3 واقعات کی شکل میں ہے، نبیوں کے واقعات، گزشتہ قوموں کے واقعات. کیوں ایسا؟ اس لیے کہ ایک تو اس سے نصیحت ملتی ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر انسان گناہ کرنا چاہے تو پھر وہ سوچتا ہے کہ میں اگر گناہ کروں تو اس گناہ کی بدولت یہ قوم ہلاک ہوئی، اس جرم کی وجہ سے یہ قوم برباد ہوئی، اس نافرمانی کی وجہ سے اس قوم پر اللہ کا فلاں عذاب آیا، یہ اس کو بہت بڑا درس اور نصیحت ملتی ہے. ویسے ہی ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو صحیح حدیث میں ہے. سب سے پہلے میں یہ واقعہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور اس کے بعد اس واقعے سے حاصل ہونے والے مسائل میں آپ کے سامنے رکھوں گا. بڑی نصیحت کی بات انشاءاللہ اس واقعے میں ہے. عنوان درس کیا رکھا جائے اس واقعے کا؟ اس واقعے کے اندر 3 صحابہ کا ذکر ہے، اس میں سر فہرست کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. تو واقعے کا میں جو عنوان رکھوں گا وہ ہے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان افروز واقعہ. واقعہ اس طریقے سے ہے، حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی سارے بیٹے تھے، اس میں ایک بیٹے ہیں عبداللہ. ہمیشہ عبداللہ اپنے والد کی خدمت میں لگے ہوتے، یہاں تک کہ جب حضرت کعب بن مالک نابینا ہو گئے تو عبداللہ ہمیشہ آپ ہی کے ساتھ رہتے تھے. آپ کو پانی دینا، قضاء حاجت پوری کرنا، ہمیشہ آپ کی خدمت میں لگے ہوئے ہوتے تھے. یہ اس وقت کی بات ہے جب حضرت کعب بن مالک نابینا ہو گئے، اندھے ہو گئے، یعنی بہت بڑی عمر کے یہ مالک ہو گئے. ایک مرتبہ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو اپنی زندگی کا ایک واقعہ سناتے ہیں.
कहते हैं बेटे सुनो, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमेशा हर वक्त रहा करता था, किसी जंग में मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पीछे नहीं हुआ सिवाय जंगे तबूक के। जंगे तबूक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी गज़वा है। और कहते हैं इस जंग में मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं जा सका, और उसके अलावा जंगे बदर में भी नहीं गया था, लेकिन जंगे बदर एक बिल्कुल प्लान के साथ नहीं हुई थी, अचानक हो गई। जो वहाँ हाजिर थे वो जंग में शामिल हो गए, और जो हाजिर नहीं थे उनके बारे में अल्लाह ने कोई हुक्म जारी नहीं फरमाया है। जंगे तबूक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया जंगे तबूक को जाना है, रूम के लोग हमारे खिलाफ तैयारी कर रहे हैं और रास्ता बड़ा लंबा है, धूप का मौसम है, फल पके हुए हैं, हर एक को अपने वतन से इलाके से बाहर निकलना बड़ी मुश्किल होती है। ऐसे वक्त में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया जंग की तैयारी करो, फला दिन हमको जंग को निकलना है। हजरत काब बिन मालिक कहते हैं कि मैं भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान सुना, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ऐलान किया मैंने कहा अच्छा हम भी निकलेंगे, लेकिन तैयारी का कोई फैसला मैं नहीं कर सका। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मैदान में सहाबा को जंगी मश्क करा रहे हैं। रोज सुबह में मैं जाता था, रोज सुबह में मैं वहां जाता, देखता, कोई फैसला नहीं करता, वापस आ जाता था। एक दिन ऐसा हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर, जिनकी तादाद तकरीबन कहते हैं 40,000 थी, लेकर निकले। उस वक्त भी मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, देखा सब लोग निकल रहे हैं, फिर भी मैं कोई फैसला नहीं कर सका, जबकि मेरे पास इस वक्त पहले के मुकाबले में ज्यादा ताकत थी और पहले के मुकाबले में 2 सवारियां मेरे पास मौजूद थी। मदीना से सहाबा निकल गए नबी के साथ, लेकिन मैं नहीं निकल सका। जब पूरी फौज अल्लाह के नबी के साथ मदीना के बाहर चली गई, तब मैं मदीना के अंदर जब घूमता हूँ तो क्या देखता हूँ कि मैं मुनाफिक हूँ या कमजोर हूँ, अपने आप को मैं ऐसा तसव्वुर करता हूँ। फिर मेरे दिल में ख्याल आता है चलो सवारी लेंगे, अभी काफिला कितना दूर निकला होगा, यही कहीं होगा, जाकर मिल लेते हैं, लेकिन मैं फिर भी कोई फैसला नहीं कर सका। कौन कहते हैं? काब बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी तकलीफ का रास्ता चुनकर और उसे मुकम्मल करके तबूक के मैदान में जाकर डेरा डाल दिए, तमाम सहाबाए किराम वहां जमा हो गए। काब बिन मालिक कहते हैं यहाँ एक अजीब वाकया पेश हुआ। क्या हुआ कि पूरा रास्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा जिक्र नहीं किया, कोई रजिस्टर भी नहीं था कि तमाम सहाबा के नाम लिखे जाए, हाजिरी हो, लेकिन मेरी याद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबूक के मैदान में जाने के बाद आई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछ भी लिया काय काब मुझे नजर नहीं आ रहा है। तो बनू सलमा एक कबीला था और कहते हैं कि बनू सलमा के अक्सर लोग मुनाफिक थे, अल्लाह माफ फरमाए। तो उसमें से एक शख्स ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल दुनिया की मोहब्बत ने इस काब को मदीना में रोके रखा है, उसकी चादर उसको पसंद आ गई, उसकी चादर उसको पसंद आ गई, इसीलिए वो वहीं रुक गए। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला जैसे ही सुने उन्होंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल अल्लाह की कसम मेरे भाई के बारे में इस इंसान ने जो कहा है ये बिल्कुल झूठ है, हमने कभी काब बिन मालिक के बारे में कोई बुरी बात नहीं देखी है, वह हमेशा अच्छा ही काम करते हैं। इतने में काब बिन मालिक कहते हैं कि अबू खैसमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दूर से आ रहे थे, सफेद कपड़े पहने हुए थे, ये वहां नहीं है, लेकिन जो काफिला आने के बाद सुनाया गया वाकिया काफिले के जरिए से उसके मुताबिक काब बिन मालिक कहते हैं मेरी बात जब मुकम्मल हो गई तो अबू खैसमा दूर से आ रहे थे, सफेद कपड़े पहने हुए थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख कर कहा तुम अबू खैसमा हो, यानी ये वो अबू खैसमा है जब जंग की तैयारी का हुक्म नबी ने दिया था, सहाबा ने भर भर कर जंग की तैयारी के लिए मदद की थी, हजरत अबू बकर ने तो घर का पूरा सामान ला के रख दिया था ना, अबू खैसमा सिर्फ एक सा खजूर ला कर रखे, एक सा खजूर, और ये कितने होते हैं तकरीबन 2.5 किलो के होते हैं,
जब ये लाकर नबी के सामने रखे तो मदीना में मुनाफिकीन ने इनका मजाक उड़ाया था कि क्या जरूरत है अल्लाह को इतने 2.5 किलो खजूर की जरूरत है, तुम अगर नहीं लाते तो क्या मुश्किल पेश आती थी, ऐसा मजाक। ये अबू खैसमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, अबू खैसमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आके नबी के पास बैठ गए। उसके बाद क्या हुआ, 20 दिन तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तबूक के मैदान में रहे। मुल्के रूम वालों को जब पता चला बड़ी फौज नबी लेकर आए हैं तो सब डर गए, कोई जंग नहीं हुई। 20 दिन तबूक के मैदान में शान के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फतह ही की शान थी, दुश्मन सर नहीं उठा रहा है, बाहर नहीं आ रहा है, दिखा नहीं रहा है अपने आप को, डर गया। कई सालों से ये डर और खौफ जंगे बदर, जंगे उहद, जंगे खंदक, जंगे खैबर इसके जरिए से चला आ रहा था ना, तो दुश्मन ने समझ लिया अगर हम बाहर निकलेंगे हमारी खैर नहीं, सर निकलेगा सर नहीं बचेगा। अल्लाह के नबी 20 दिन जंगे वो तबूक के मैदान में रहे, फिर वापसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू की। यहाँ काब बिन मालिक कहते हैं मुझे पता चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक से वापस आ रहे हैं, जैसे ही मुझे ये खबर मिली मेरे हक्के बक्के हो गए, पित्ता पानी हो गया, मैं सोचने लगा क्या जवाब दूं, अभी क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताऊं कि अगर नबी ने पूछ लिया अरे आप क्यों नहीं आए, क्या जवाब दूं, तो मेरे दिल में ख्याल पैदा हुआ कि झूठ बोल देंगे एक आध मरतबा, देखेंगे जो होगा देखा जाएगा। कहते हैं कि मैं सोच के रख लिया कि झूठ बोल दूंगा, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद की खबर मुझे इस तरीके से मिली कि बिल्कुल करीब आ गए हैं, अब मदीना में एंट्री होने वाली है, दाखिल होने वाले हैं, तो मैं जो सोच के रखा था मैंने सोच लिया कि अब मैं झूठ नहीं बोलूंगा। क्यों, डर, कैसे कैसे नबी आ रहे वैसे वैसे उबर रहा है, ज्यादा हो रहा है, और जब नबी मदीना में आ गए तो मैंने फैसला कर लिया झूठ नहीं बोलूंगा, जो है वो आपके सामने बात रख दूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में दाखिल हुए, आपका मामूल था कि जैसे ही आप किसी सफर से वापस आते तो सबसे पहले मस्जिद में जाते, 2 रकात नमाज पढ़ते, उसके बाद कुछ मसाइल अगर दरपेश होते सहाबा के वो सुनते, उनका फैसला करते, फिर घर को तशरीफ ले जाते थे। कहते हैं काब बिन मालिक 80 लोग थे जंगे तबूक से जो पीछे थे, 80 लोग सब कोई आकर नबी के सामने बोल रहे हैं अल्लाह के रसूल घर की छत गिरी थी, बीवी बीमार थी, बच्चे का ये प्रॉब्लम था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा ठीक है, अल्लाह से माफी मांगो और मेरे हाथ पर बैत करो कि आइंदा किसी भी वजह से तुम पीछे नहीं रहोगे, और ऐ अल्लाह इन्हें बख्श दे। छोड़ दिए, दूसरा आया, तीसरा, दसवा, बीसवा, तीसवा, चालीसवा, पचासवा, सब आ रहे हैं, मुनाफिकीन थे वो। हजरत काब बिन मालिक कहते हैं मेरा नंबर आया, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जाकर बैठ गया। जैसे ही मैं नबी के पास बैठा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा का आप बताओ क्यों नहीं आए जंगे तबूक को। हजरत काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल अगर मैं कहना शुरू करूं तो अल्लाह ने मुझे बोलने का इतना मलका अता किया है ना कि मैं उधर इधर की बात बोल के मैं बच सकता हूं, लेकिन सुनिए आज मैं आपके सामने झूठ बोलकर बचूंगा, लेकिन कल अल्लाह आपको खबर बताएगा कि तुम्हारे साथी ने तुम्हारे सामने झूठ बोला है, क्योंकि अल्लाह तो छुपी हुई बात को भी जानता है, जाहिर को भी जानता है। सुनिए अल्लाह के रसूल मेरे नहीं आने की वजह कुछ भी नहीं है, ना कोई उज़र, ना कोई परेशानी, ना कोई तकलीफ, ना कोई बीमार, कोई रुकावट नहीं, मेरी सुस्ती मुझे आने नहीं दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उठो यहां से, खत्म तुम्हारा मसला, जब तक अल्लाह तुम्हारे बारे में कोई हुक्म नाजिल नहीं करता तब तक तुम बायकाट के लिहाज से रहोगे, मदीना में कोई तुमसे बात नहीं करेगा, कोई तुमसे ताल्लुक नहीं रखेगा, कोई तुम्हें सलाम नहीं करेगा, तुम्हारे सलाम का जवाब तक नहीं देगा। अल्लाह अकबर, ये बहुत बड़ी बात है। काब बिन मालिक कहते हैं मैं वहां उस मजलिस से रंजीदा खातिर होकर उठा और अपने घर की तरफ जाने लगा तो लोग मुझे जमात दर जमात आकर कहने लगे ऐ काब तुमने कभी जिंदगी में कोई गलत काम किया है। वो 70-75 लोग जो झूठ झूठ बोलकर बचे थे तुम भी कोई ना कोई बात झूठ बोल देते, अल्लाह के नबी तुम्हारे लिए भी मगफिरत की दुआ कर देते, मामला वहीं का वहीं रफा दफा। एक आदमी हो तो कहे, बार बार घर तक पहुंचने तक कितने ही आदमी मेरे पास आए। फिर मेरे दिल में ख्याल पैदा हुआ, पूरा वाकया गौर से सुने क्योंकि मसाइल में ये चीजें आने वाली हैं।
फिर मेरे दिल में ख्याल पैदा हुआ, यार हर कोई मुझे ऐसे ही मशवरा दे रहा है, जाओ बोल दो। तो फिर मैं रुका और रुक कर सोचने लगा, क्यों ना जाकर बोल दूं मैं, ऐ अल्लाह के रसूल कोई बहाना कर दो। लेकिन फिर मैंने कहा, नहीं, जो हो गया है वो हो गया, मैं दोबारा नबी के पास नहीं जाऊंगा। उसके बाद हमारे बायकॉट के दिन शुरू हो गए। कोई हमसे बात नहीं करता था, कोई हमारे सलाम का जवाब नहीं देता था, सलाम हमको करने की बात तो दूर की है, कोई नहीं। और मैंने मालूम किया कि क्या मेरे जैसा वाकिया किसी और के साथ भी हुआ है, तो मुझे पता चला कि 80 लोगों में से 77 लोग, 77, क्योंकि उर्दू जरा कमजोर है हमारी भी, हमारे बच्चों की भी, 77 मतलब समझ में नहीं आता, 77 या 70 को 7 बोले जरा आसानी से बात समझ में आ जाती है। 77 लोगों ने गलत बात कही है, तुम्हारी तरह और दो लोग हैं जो सच बात बोलकर फंस गए हैं, उनमें से एक मुरारा बिन रबीआ है और दूसरे हिलाल बिन उमैया है। तो मुझे जरा तसल्ली हुई, चलो मेरी तरह इस शिकंजे में कोई और भी है, ऐसा मालूम होता है। तो काब बिन मालिक कहते हैं, ये जो दोनों साहबी थे, ये तो घर में बैठ के रोने लगे, रोने लगे, रोने लगे और तौबा करने लगे, घर से बाहर ही नहीं निकल रहे। लेकिन मैं तो हट्टा कट्टा जवान नौजवान था, मैं मार्केट में भी निकलता, मस्जिद को भी जाता नमाज पढ़ने के लिए। कहते हैं कि जब मैं मस्जिद में जाता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम करता, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गौर से देखता, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सलाम का जवाब दिए क्या नहीं, वो आपके होंठ हरकत हुए क्या नहीं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा जवाब नहीं देते थे। मेरा ईमान कहता है ये नबी के सहाबी हैं, जबान से नहीं देते होंगे लेकिन दिल में कहते होंगे कि मेरे सहाबी अल्लाह की सलामती हो तुम पर, क्यों, रहमतुल्लिल आलमीन थे ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो काब बिन मालिक कहते हैं, ऐसे ही दिन गुजर रहे हैं, हमारे ऊपर जमीन तंग हो गई, हम शहर में भी अपने आप को तन्हा महसूस करने लगे। एक मर्तबा मैं अबू कतादा के पास गया, मेरे खानदान में अबू कतादा मेरा चचेरा भाई था और पूरे खानदान में ये मुझे सबसे महबूब था। मैं गया, दरवाजा बंद, मैं दीवार को फलान के उनके पास गया और जाकर कहा, अबू कतादा अस्सलाम वालेकुम। अबू कतादा जवाब देने के लिए तैयार नहीं है, कहते अबू कतादा बोलो जरा, मुझसे बातचीत करो जरा, क्या अल्लाह और उसके रसूल से मुझे शदीद मोहब्बत नहीं है, क्या आप इस बात की गवाही नहीं देते हैं, आपने कई मर्तबा कहा ये, मैं अल्लाह उसके रसूल से शदीद मोहब्बत नहीं करता हूँ। तो अबू कतादा कहते मुझे क्या मालूम, अल्लाह उसके रसूल बेहतर जाने, चले जाओ यहां से। जब मेरे महबूब चचेरे भाई ने ऐसा कहा तो मेरे आंखों से आंसू जारी हो गए कि क्या हाल है मेरा, कोई मुझे पहचानता नहीं है। फिर भी मैं नहीं हटता था, जब मैं मस्जिद में जाता, नमाज खत्म होने के बाद नबी मुसल्ले पर बैठे हुए होते तो मैं नबी के करीब जाकर नमाज पढ़ता था, सुन्नत नमाज, और नमाज में किन अकियों से देखता, नबी देख रहे क्या नहीं मेरे को। तो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैं नमाज में मशगूल होता मेरी तरफ देखते थे, और जब मैं आपकी तरफ मुतवज्जा होता अपना रुख मुबारक फेर लेते थे। अल्लाह काब बिन मालिक कहते हैं, एक मर्तबा मैं बाजार में जा रहा था, जोर से एक आदमी से मैंने सुना कि आपके बारे में कोई पूछ रहा है, काब कौन है, काब कौन है, गस्सान एक इलाके का नाम है, वहां से एक ताजिर आया था, किसान अपना गल्ला और अनाज बेचने के लिए, वो सबसे पूछ रहा है काब कौन है, जरा बताओ जरा। तो लोगों ने कहा, ए सामने जो आ रहे ना वो काब है। वो दौड़ता हुआ मेरे पास आया और कहा, गस्सान के सरदार ने आपको एक खत दिया है, आप इसे पढ़िए। मैं उसे खोल कर देखता हूँ तो क्या पढ़ता हूँ कि ऐ काब, हमने सुना है कि तुम्हारे साथी ने तुम्हें बर्बाद कर दिया है, तुम्हारा कोई ख्याल नहीं किया है, अल्लाह ने तुम्हें जाये करने के लिए पैदा नहीं किया है, तुम्हारे साथी ने तुम्हारी कोई परवाह नहीं की है, तो गस्सान को आओ, तुम्हारी हैसियत के मुताबिक तुम्हें हम ओहदा देंगे। काब बिन मालिक कहते हैं, अल्लाह एक इम्तिहान तो चालू है कई दिनों से, उसके ऊपर एक और इम्तिहान, मैंने उस खत को फाड़ दिया और आग में जला दिया और मैंने उससे कहा, जाओ मुझे किसी की कोई दावत मंजूर नहीं है। काब बिन मालिक कहते हैं, 40 दिन मुकम्मल हो गए, 40वां दिन जब चल रहा था तो अल्लाह के नबी ने एक कासिद को भेजा और भेज कर कहा, इन तीनों सहाबा से कहो कि अपनी बीवियों को भी अलग करो।
अपनी बीवियों को भी अलग कर दो। तो काब रजी अल्लाह ताला ने कहते हैं, मैंने मेरी बीवी से कहा कि जाओ अपने मक्के चली जाओ और जब तक अल्लाह कोई फैसला नहीं करता तब तक नहीं आना। काब रजी अल्लाह ताला ने उनकी बीवी कहती है कि जरा कुछ देखिए, तो कहते हैं नहीं, जब अल्लाह के नबी ने फरमान सादिर किया है तो फिर उसी पर अमल होना चाहिए। तीनों सहाबा अपनी बीवियों से अलग हो गए। हिलाल बिन उमैया रजी अल्लाह ताला बहुत बूढ़े सहाबी थे, बहुत बूढ़े सहाबी, उठने बैठने से भी कासिर थे। उनकी जो बीवी थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई और जाकर कहने लगी, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे शोहर बहुत माजूर हैं, बुजुर्ग हैं, अपना खुद का काम नहीं कर सकते हैं, बायकाट है, मैं जाऊंगी मेरे मायके, लेकिन क्या मैं खिदमत कर सकती हूँ अपने बिल्कुल कमजोर शोहर, बूढ़े शोहर की? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, लेकिन याद रखो वो जो जिस्मानी ताल्लुक है वो नहीं होना। कहती है बीबी, वो हरकत नहीं कर सकते तो फिर ये काम क्या कर सकेंगे? सीधी सीधी बात बीबी कहती है अल्लाह के रसूल से कि वो हरकत नहीं कर सकते उठने बैठने में, तो ये काम क्या कर सकते हैं अल्लाह के रसूल? उनसे ये नहीं होने वाला है, मैं उनकी फितरी खिदमत नहीं बल्कि मैं उनकी कमजोरी की खिदमत करने की इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह के नबी ने इजाज़त दे दी। फिर हमारे ऊपर ये मुश्किल के 10 दिन गुजर गए। मेरे घर वालों ने मुझसे कहा दूसरे कि देखो, हिलाल बिन उमैया की औरत को अल्लाह के नबी ने इजाज़त दी है, तुम भी जाकर नबी से इजाज़त मांगो कि अल्लाह के रसूल मेरी बीवी को भी इजाज़त दीजिए। काब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अरे वो कमज़ोर साहबी है, नबी ने इजाज़त दी, मैं तो हट्टा कट्टा हूँ, नौजवान हूँ, मुझे अल्लाह के रसूल कैसा क्या इजाज़त देंगे? जो हो रहा है उसे होने दो, जो चल रहा है उसे चलने दो। मसला आने वाला है इंशाल्लाह, आप इसीलिए गौर से सुनिए। हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, 50वें दिन मैं मेरे छत पर, घर की छत पर मैं फजर की नमाज पढ़ रहा था। जैसे ही मैं नमाज से फारिग हुआ, दूर से एक शख्स को चीखते हुए मेरी तरफ आते हुए मैंने देखा। वो कह रहा है, ए काब, खुश हो जाओ, अल्लाह ने तुम्हारी तौबा कबूल की है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद सहाबा के सामने तुम्हारी तौबा की कबूलियत का ऐलान कर दिया है। काब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, मैं इतना खुश हुआ कि मारे खुशी के मैं सजदे में गिर गया और वो खुशखबरी देने वाला जब मेरे करीब आया तो खुशी इतनी थी मुझे कि मैंने दोनों कपड़े, कहते हैं दोनों कपड़े, हालत देखिए कैसी है, कहते हैं दोनों कपड़े निकाल कर मैंने तोहफे के तौर पर उसे दिया और खुद कहते हैं, अल्लाह की कसम, मेरे पास आज के दिन इन दोनों कपड़ों के अलावा कोई तीसरा कपड़ा नहीं था, फिर भी दे दिया और आरियतन उदार दूसरों से कपड़ा लिया और लेकर मैं नबी की तरफ जाने लगा। जब तक मैं मस्जिद पहुंचता तब तक कई लोग आकर मुझे मुबारकबादी दे रहे थे, कहा खुश हो जाओ, अल्लाह के सामने तुम्हारी शान बढ़ गई है, अल्लाह ने तुम्हारी तौबा कबूल की है, तुम्हारी सच्चाई आज काम आई, तुम्हारा सब्र आज काम आया, सब लोग मुबारकबादी दे रहे, सब लोग मुबारकबादी दे रहे, जमात दर जमात आकर। मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो देखता हूँ नबी बैठे हुए हैं, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आम है, क्योंकि उम्मती है ना, माँ और बाप जितनी फिक्र करते होंगे नबी उम्मती की मेरे ख्याल से उससे ज्यादा फिक्र, रात रात भर रोया करते थे उम्मत के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत काब कहते हैं, तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला एक सहाबी है, जैसे मैं मस्जिद में दाखिल हुआ वो अकेले उठे और उठ के मुझे मुसाफर किए और मुझे मुबारकबादी दे दी। मैं फिर नबी के सामने जाकर बैठा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी की तौबा, मुहाजिरीन की तौबा, अंसार की तौबा और उन लोगों की तौबा कबूल की है जिन लोगों ने नबी का तकलीफ में साथ दिया, उनका सहारा बने, और उन तीन लोगों की भी अल्लाह ने तौबा कबूल की है जिनका मसला पीछे ढकेल दिया गया था, 50 दिन तक पीछे ढकेल दिया गया था। तो अल्लाह के नबी ने ये आयतें तिलावत की और खुशखबरी सुनाई कि है का तुम पाक हो गए, पहले भी पाक थे लेकिन आज तुम्हारी पाकी जाहिर हो गई है, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारी तौबा कबूल की है। काब रजी अल्लाह तआला कहते हैं, अल्लाह के रसूल, ईमान लाने के बाद से लेकर आज तक
इस दिन से ज्यादा खुशी वाला दिन मेरी निगाह में और कोई नहीं है। मैं आज इतना खुश हूँ कि मेरी पूरी जायदाद में अल्लाह के रास्ते में सदका करना चाहता हूँ। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, ऐ काब ऐसा ना करो बल्कि कुछ अपने लिए भी बचा कर रखो। तो काब बिन मालिक कहते हैं कि खैबर का जो माले गनीमत में मुझे जो जमीन मिली थी ऐ अल्लाह के रसूल, वो मैं अपने लिए रख लेता हूँ, बाकी का सब अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर देता हूँ। तो काब बिन मालिक कहते हैं, ये थे मेरे 50 दिन और मैं समझता हूँ कि मेरे अलावा और वो दो के अलावा, वो अपने लिए कहते हैं, दो तो इसमें शामिल है, लेकिन काब कहते हैं कि मेरे अलावा मुझे नहीं मालूम कि अल्लाह तबारक व तआला ने सच बोलने की वजह से इतना बड़ा इम्तिहान किसी का लिया हो और सच बोलने की वजह से उस इम्तिहान के बाद इतना बड़ा इनाम मुझे दिया हो, मेरे अलावा किसी को दिया हो मुझे तो नहीं मालूम। ये किसे वाकया सुना रहे हैं? अपने बेटे अब्दुल्ला को सुना रहे हैं। हजरत काब बिन मालिक वाकया सुनाए, इस तरीके से ये वाकया मुकम्मल होता है। तो इस वाकये से हमें कई सारी नसीहत की बातें मिलती हैं, बहुत सारे। और ये जो हदीस मैंने पेश की है बाबुल तौबा में, ये हदीस है बड़ी लंबी, इतना जो वाकया है ना, दो तीन बातें मेरी तरफ से ऐड हो गई, वरना पूरा वाकया वैसा ही है जैसा मैंने आपके सामने पेश किया है। इस वाकये की तशरीह इब्ने उसैमिन रहमहुल्लाह ने 40 सफहात में की है। कितने सफा? 40। शरह रियाज़ सालिहीन उनकी एक किताब है, उसमें 40 सफहात में उन्होंने इसकी तशरीह किया है। अब 40 सफहात में इस वाकये से उन्होंने कितने मसाइल निकाले होंगे, सोचिए आप। मैं सिर्फ 20 आपके सामने पेश करता हूँ, गौर से सुनिए इंशाअल्लाह ये वाकिया और इससे अखज़ होने वाले जो मसाइल हैं हमारे लिए बड़े नसीहत आमोज हैं। सबसे पहला मसला इस हदीस से मिलता है वो ये है कि अमल में कभी भी कोताही और सुस्ती नहीं करना चाहिए। अगर अमल में सुस्ती और कोताही इंसान करता है तो अल्लाह तबारक व तआला अच्छे से अच्छे इंसान से बड़े से बड़ा नेक अमल करना महरूम कर देता है। जैसा काब बिन मालिक बहुत पाए के सहाबी थे, लेकिन एक जंगे तबू जो बहुत बड़ी जंग थी और बहुत तकलीफ वाली जंग थी, अल्लाह तबारक व तआला ने काब रजी अल्लाह तआला की थोड़ी सी सुस्ती की वजह से इस नेक अमल से महरूम कर दिया। अल्लाह के नबी की हदीस भी है, बादिरु बिल आमाल, आमाल में जल्दी करो वरना तुम्हारी जरूरतें तुम्हारे सामने इतनी ज्यादा आ जाएंगी कि उन जरूरतों में तुम गिरफ्तार होकर कोई अमल नहीं कर सकोगे। जितना हो सके हम भी सोचते हैं अमल करेंगे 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 करेंगे, सोचते ही रहते हैं, करेंगे कब, प्रैक्टिकल कब करेंगे उसको, अमल से अल्लाह महरूम कर देता है। दूसरा मसला निकलता है वो ये है कि हमेशा अपने मुसलमान भाइयों की इज्जत का दिफा करना चाहिए। काब बिन मालिक ने क्या कहा, जब एक बनू सलमा के आदमी ने नबी से कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, काब को दुनिया की पसंद ने वहां रोके रखा है, तो माज़ बिन जबल ने क्या कहा, ए शख्स तुमने बहुत बुरा कहा है। और ऐ अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम काब के बारे में कभी भी हमने कोई शर नहीं देखा है, जब भी हमने काब की तरफ निगाह बढ़ाई है अच्छाई ही बढ़ाई है। काब रज़ी अल्लाह तआला एक पाए के सहाबी है, कभी किसी मुसलमान के बारे में हम सुने कि फला ऐसा है ऐसा है, हम खामोश ना बैठे बल्कि इज्जत का क्या करें, दिफा करें। हम भी खामोश बैठेंगे तो हमारी खामोशी ताइद हो गई ना, डिफेंस के बजाय ताइद हो गई। तो हमें हमेशा चाहिए कि हम कभी भी किसी के बारे में भी सुने तो कहें ये बात बिल्कुल गलत है। तीसरा मसला इस हदीस से निकलता है अबू खैसमा रज़ी अल्लाह तआला के वाकये से। अबू खैसमा आ रहे थे, अल्लाह के नबी ने कहा, अच्छा तुम अबू खैसमा हो, किसको याद कर रहे हैं? वो 2.5 किलो खजूर को याद कर रहे हैं, गरीब सहाबी, उस वक्त था भी नहीं उनके पास, और याद करके कहते तुम हो अबू खैसमा, मतलब वो जो दिए थे। तो इससे एक वाकया या एक नसीहत की बात मिलती है, हमेशा अपनी इस्तेताअत के मुताबिक अल्लाह के रास्ते में सदका वगैरह करना चाहिए। बाज लोग अगर हजारों दे रहे, मैं 10 रुपए कैसा दूं, नहीं सोचना बल्कि देना चाहिए। काब रज़ी अल्लाह तआला का यह वाकिया हमें यह भी नसीहत देता है। दूसरा चौथा मसला इस हदीस से निकलता है वो यह है कि मुनाफिकीन ने जैसा मजाक उड़ाया था किसका, अबू खैसमा का, तो इससे एक मसला निकलता है, अच्छे कामों का अक्सर लोग मजाक उड़ाते रहेंगे, ये मुनाफिकीन है।
और इब्ने उसैमिन कहते हैं ऐसे मुनाफिकीन हर दौर में रहेंगे। बाद लोग कहते हैं ना क्या भाई इतना ही दे रहे, कुछ और दे दो, क्या जरूरत है अल्लाह को। मुनाफिकीन जो होते हैं हमेशा अच्छे काम का मजाक उड़ाते ही रहते हैं। एक और मसला देखिए इस हदीस से निकलता है पांचवा, वो ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सहाबी की कदर करते थे। हर सहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में बहुत मुअज्जज होते थे। हजरत अबू खैसमा गरीब सहाबी हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अरे अबू खैसमा ये नहीं कि तुम बहुत थोड़ा थोड़ा दिए हो, तुम्हारी मेरी निगाह में कोई परवाह नहीं है। क्या नसीहत मिलती है, हर एक का ख्याल करना चाहिए, छोटा हो या बड़ा, गरीब हो या अमीर, कमजोर हो या ताकतवर, हर एक का ख्याल करना चाहिए। ये नहीं अब अच्छे लोगों का ख्याल करें, कमजोर लोगों का चलो यहाँ से निकल जाओ, बिल्कुल नहीं, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए हर एक का ख्याल करना चाहिए। और छठा मसला निकलता है कि दिल में अगर बुराई का ख्याल आ जाए ना तो हमेशा उसके बरखिलाफ करना चाहिए। हम दिल में बुराई का ख्याल लाते हैं, बुराई कर लेते हैं हम, बल्कि उसके खिलाफ करना चाहिए। काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिल में ख्याल क्या आया, बुराई का, उसके बरखिलाफ काम करके दिखाया। एक और नसीहत की बात मिलती है सातवीं, वह ये अच्छा अगर मशवरा है तो कबूल करना चाहिए, लेकिन हर एक का मशवरा नहीं लेना। बहुत लोग मशवरा देते हैं काम कुछ भी नहीं करते। आप लोग देखिए माजरे में है हमारे ऐसे, काम कुछ भी नहीं करेंगे, काम मुट्ठी भर नहीं रहता, मशवरे थैला भर भर के देते, ए जी ऐसा करो वो ऐसा करो। अरे भाई अच्छा मशवरा कबूल करो, लेकिन हर मशवरा नहीं कबूल करना। काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी लोग मशवरा दे रहे थे, जाओ भाई झूठ बोलो, एक ही तो गलत काम है तुम्हारी जिंदगी में, इसके अलावा कौन सा है। काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा अच्छा है तो ठीक है, लेकिन ये मशवरा मुझे मंजूर नहीं है। अच्छा मशवरा लेना चाहिए, बाद लोग अच्छा मशवरा भी नहीं अपना ही चला दे, पता नहीं वो कितने वो परफेक्ट है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हुक्म दिया था वशाविरहुम फिल अमर, ऐ नबी आप नबी हैं मैं रहनुमाई करता हूँ, लेकिन मशवरा आप भी नहीं दिए। बार बार सहाबा इकराम को बुलाकर नबी मशवरा लेते थे, अपनी बीवी के बारे में नबी ने मशवरा लिया, लेकिन अच्छा हो तो कबूल, अच्छा नहीं है तो कबूल। बाद लोग बोलते हैं सारी दुनिया की सुनो लेकिन करो अपना, नाकाम हो जाओगे। सारी दुनिया की सुनो लेकिन जिसका अच्छा है उसका कबूल भी करो। और एक आखिरी नसीहत की बात मिलती है, वह यह है कि बायकॉट तकलीफ देने के लिए नहीं बल्कि नसीहत के लिए होता है। हम भी करना बायकॉट रिश्तेदारों का या दोस्तों का, गलत काम कर रहे हैं ना तो जरा दूर हो जाना, उनको भी जरा नसीहत मिलती, पूरे लोग मेरे से दूर हो जाना, क्या वजह है, मेरे जुर्मों की वजह से, तो वो सुधर जाता। इसी तरीके से एक नवी नसीहत की बात मिलती है, वह यह है कभी भी अगर कोई गलत काम करके आए और जाहिर में कोई उजर पेश करे, ये बहुत नाजुक मसला है, जरा जाहिर में कोई उजर पेश करे उसके जाहिरी उजर को कबूल करना है लेकिन बातिन को अल्लाह के हवाले कर देना। वो 77 लोग आए ऐसा है वैसा है, नबी कबूल करे ना। हम लोग क्या करते हैं, कोई अगर हमारे सामने आकर बोले ऐसा था मसला वैसा था, वाकई में ऐसा था, बहुत अंदर घुसने की कोशिश, क्या जरूरत है, क्या जरूरत है, तुम किरामन कातिबीन हो, उनके आमाल लिखने वाले नहीं, तुम्हारे सामने जाहिर में बात आ गई, बात खत्म। अब जो हकीकी बात है वो अल्लाह के सपूत है, ये नसीहत की बात मिलती है। उसके अलावा 10वीं नसीहत की बात ये मिलती है, ईमान के रास्ते में हमेशा जो भी तकलीफ आए सब्र करना चाहिए। शुरू में तकलीफ होती है लेकिन बाद में अल्लाह तबारक व तआला बरकत के दरवाजे खोल देता है। काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले भी सब में मकबूल थे लेकिन 50वें दिन जो तमगा जो सर्टिफिकेट उनको मिली थी वो सर्टिफिकेट काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान को आसमान की बुलंदी तक पहुँचा दी थी अल्लाह। तो हमेशा सबर करना, सबर का दामन कभी भी नहीं छोड़ना। अक्सर लोग सबर करते हैं 4 दिन का, फिर 5वें दिन बेसब्रे हो जाते हैं, कोई फायदा नहीं है उसका। एक और 11वीं नसीहत की बात ये मिलती है, हमेशा अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखना, हमेशा 50 दिन तक कोई अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखते। देखिए काब बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु, यहाँ तक के गस्तान का बादशाह एक ऑफर भी भेजा, आओ हमारे पास सरदार बनाएंगे, लेकिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या कहा, मुझे तुमसे कोई उम्मीद नहीं है, उम्मीद है तो किससे है, सिर्फ अल्लाह से है। कभी भी अल्लाह से अच्छी उम्मीद, हम भी अच्छी उम्मीद रखते हैं 2 साल 3 साल 4 साल तक, कितने दिन उम्मीद रखेंगे, सारी जिंदगी अच्छी उम्मीद रखना चाहिए। अल्लाह से अच्छी उम्मीद जो नहीं रखता वो आगे चलकर मुशरिक हो सकता है। अल्लाह अकबर। एक और नसीहत की बात मिलती है,
कि अगर कोई इंसान किसी के लिए खड़ा हो रहा है तो ताजीम के लिए खड़ा होना जायज़ नहीं है, ताजीम के लिए खड़ा होना जायज़ नहीं है, क्योंकि ताजीम भी इबादत है। हजरत काब क्या कहते हैं कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उठे मुसाफा करने के लिए, अगर कोई किसी से मुसाफा के लिए मिल रहा है, उठ रहा है, या मुलाकात के लिए, या उसकी मदद के लिए बुजुर्ग आ रहा है, उठ के जो उसकी खिदमत की कुर्सी दे दो उसको, वगैरह वगैरह, जायज है। लेकिन ताजीमन बाज लोग तो ताजीम कोई बड़े आदमी आ रहे उठ के खड़े हो जाते, अटेंशन हराम है, ये शिर्क है। ये अल्लाह ने कुरान में फरमाया वकूमू लिल्लाहि कानितीन, अगर अदब के लिए खड़ा होना है तो सिर्फ अल्लाह के लिए। और बाज लोग तो ऐसे बेचारे इतने बड़े, पता नहीं कितने बड़े हैं, मुझे तो नहीं मालूम, लेकिन इतने बड़े हो जाते हैं कि अगर कोई खड़ा नहीं हुआ तो खुद बहुत नाराज हो जाते हैं, उनकी तरफ देखते हुए क्यों नहीं खड़े हो मेरे लिए, भाई तुम इतने बड़े हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आते थे, सहाबा खड़े होते थे, नबी कहते बैठ जाओ, क़ियाम इबादत है, ये जो स्टैंडिंग है ना ये इबादत है, ये सिर्फ अल्लाह के लिए है। तो सहाबा कहते अल्लाह के रसूल आप भी बहुत बड़े, मैं हूँ बड़ा लेकिन अल्लाह के उतना तो नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया है जो इस बात को पसंद करता है कि लोग मेरे आने को देखकर खड़े हो जाए तो वह अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। हाँ अगर मदद के लिए कोई खड़ा होना चाहता है तो खड़ा हो सकता है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। ताजीम इबादत की एक किस्म है और ये सिर्फ अल्लाह की होनी चाहिए। एक और मसला निकलता है कि मुसलमान को अगर कोई खुशी मिलती है तो खुशखबरी देना या मुबारकबादी देना जायज़ है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी फरिश्ते आकर बच्चे की मुबारकबादी और खुशखबरी दिए थे, और काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी सहाबा ने खुशखबरी और मुबारकबादी दी है। एक और मसला निकलता है, 14वां मसला, 20 मसले पेश कर रहा हूँ, वो 14वां मसला ये कि अगर माकूल किसी की सिफारिश है तो कबूल करना चाहिए। माकूल सिफारिश मतलब बहुत से लोगों की ऐसी सिफारिशें करना शुरू कर देते हैं, फला के बारे में सिफारिश, वो है लंचम लेकर और हराम कमाई लेकर और वो रिश्वत लेकर सिफारिशें करते हैं, नहीं वो तो हराम है। और राशि वल मुर्तशी किलाउमा फिन्ना, रिश्वत लेने वाला देने वाला, ये रिश्वत का चाल चलन क्यों है? सिफारिश के लिए ही ना, तुम्हारा होदा आगे बढ़ाएंगे, प्रमोशन करेंगे, वो करेंगे, ये करेंगे। लेकिन जायज सिफारिश है तो अल्लाह भी कबूल करता है, जायज सिफारिश है तो अल्लाह भी कबूल करता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिलाल बिन उमैया की बीवी से सिफारिश कबूल की, ऐ अल्लाह के रसूल मेरे शोहर की खिदमत। नबी ने कहा वाकई तुम्हारा शोहर बहुत कमजोर है, जाओ तुम उसकी खिदमत करो। एक और नसीहत की बात मिलती है, वो ये कि अगर किसी इंसान को अल्लाह की कोई खुशी या अल्लाह की तरफ से कोई नेमत मिलती है तो अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए, सजदे में गिरना चाहिए। यहाँ एक नुक्ते की बात मैं आपको बता दूँ, बाद लोग ये समझते हैं कि सिर्फ नमाज में सजदा है, नमाज के अलावा कहीं सजदा नहीं है, अगर सजदा करना है तो नमाज के साथ सजदा करना है। मुझे मसला मालूम है लोगों के इख्तलाफ का, इसलिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ देखिए काब कहते हैं कि मैं नमाज से फारिग होकर बैठा था, खुशखबरी सुनने के बाद क्या मैं नमाज पढ़ा या सिर्फ सजदा किया? सिर्फ सजदा किया है, और सजदे तिलावत भी सिर्फ सजदा ही है। कुरान की तिलावत का जो सजदा है ना 14 सजदे उसमें, अब चलिए अगर कोई कुरान की तिलावत कर रहा है सजदा आया, अब क्या करना? 2 रकात नमाज पढ़ के सजदा करना क्या? नहीं, सिर्फ सजदा। तो अगर किसी को कोई खुशी मिले सजदे शुक्र बजा लाना चाहिए। हम नहीं करते अकड़ के बैठे, देखो कितना मिला, वो कारून भी अकड़ के बैठा था, अभी भी अकड़ा हुआ ही है, उसे इधर उधर हिलने की फुर्सत नहीं है, क्यों? जमीन में ढस रहा है ना, ऐसा अकड़ के जा रहा नीचे, नहीं अकड़ना। क्या करना है? सजदे शुक्र। और आज हमारा ये हाल है, अल्लाह माफ करे, मैं बोलता हूँ रह, मुझसे सबर नहीं होता ऐसे मतलब में कि इतना भी कुछ खुशी मिल जाए ना, अकड़ ऐसी वो सूखी लकड़ी भी उसके सामने कमजोर पड़ जाए। अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए, अल्लाह और नवाजता है। क्या फरमाया अल्लाह ने? फज़कुरूनी अज़कुरकुम वज़कुरूली वला तकफुरून, तो मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा, मेरा शुक्रिया अदा करो मैं तुम्हें बहुत कुछ दूंगा। एक और नसीहत की बात मिलती है, वो ये कि अगर हमें कोई खुशखबरी देना तो उसे तोहफा देना चाहिए, जायज़ है ऐसा। हजरत काब कहते हैं मैं तो कपड़े उतार कर दे दिया उसे, जबकि मेरे पास उसके अलावा कोई दूसरा कपड़ा भी नहीं था, कपड़े भी दे दिया। तो खुशखबरी देने वाले को तोहफे तहाइफ से नवाजना चाहिए, वैसे भी तोहफे तहाइफ देना ये इस्लाम के अहम कामों में से एक अहम काम है। उसके अलावा एक नसीहत की बात यह है कि हमेशा तो सदका और खैरात करता है इंसान, लेकिन खुशी के मौके पर अहम सदका करना चाहिए।
आम सदका अलग, खुशी का सदका अलग। हजरत काब कहते हैं जब अल्लाह के नबी ने मेरे लिए खुशखबरी सुनाई, मुबारकबादी दी, तो मैंने कहा अल्लाह के रसूल मैं पूरी जायदाद अल्लाह के रास्ते में सदका करूंगा। तो खुशी के मौके पर सदका करना चाहिए। बाज लोग खुशी के मौके पर करते हैं लेकिन खुशी में अच्छाई को ही भूल जाते, गुनाह करने का प्लान बनाना शुरू कर देते हैं। लेकिन 18वां एक मसला निकलता है, वो ये कि खुशी के मौके पर हो या आम हालात में हो, सदका तो खैरात तो करना है लेकिन लिमिट में करना है। बाज लोग तो इतना सदका और खैरात करते हैं अपनों को भी भूल जाते हैं, भाई अल्लाह के रास्ते में खूब लुटाए, खुद कंगाल बन के बैठे, ऐसा भी जायज नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, ऐ काब करो लेकिन लिमिट में। तो काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क्या कहा, ठीक है अल्लाह के रसूल, वो जो मुझे खैबर की जमीन मिली है वह मैं अपने लिए रख लूंगा। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तो कहते हैं अगर कोई ज्यादा लखपति है तो वो करे, लेकिन अगर कोई मिडिल क्लास का है ना तो 5 हिस्से बनाए अपने कमाई के, 1 हिस्सा सदका करे, 4 हिस्से अपने खर्चे के लिए रख ले। मतलब अगर किसी के 10,000 उसकी कोई कमाई है, सिर्फ 2,000 खर्चा कर सकता है, मतलब बहुत जोश में है तो, वरना 1 रुपया भी खर्च करना जायज है। तो एक मसला इस हदीस से, इस वाक्य से हमको निकलता है। 19वां और 20वां बहुत अहम दोनों मसले हैं। देखिए क्या 19वां मसला ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे खास खास बंदों को खास खास मौकों पर बड़े बड़े गुनाहों से बचाता है, जो बंदे अच्छी नीयत रखते हैं, इखलास वाली नीयत रखते हैं। बहुत बड़ा मसला है ये। आप देखिए काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में पहुंचे भी नहीं, प्लान बना रहे हैं जून बोलूंगा फिक्स करके रखे ना, लेकिन अल्लाह ने मौका दिया नहीं दिया। मदीना में नबी आए, मस्जिद में बैठे, सबका कजिया किए, काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आए, सच्चाई का दामन नहीं छोड़े, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकले, बाहर आए तो भी लोग वही मशवरा दे रहे, जाओ भाई, एक दो आदमी नहीं 10-20 आदमी आए तो कैसा आदमी नहीं हारेगा, हार सकता है। लेकिन हजरत काब कहते हैं नहीं बोलूंगा मैं, ये आ रही थी मदद, ऊपर से आ रही थी, पूरा माशरा बोल रहा है झूठ बोलो, लेकिन काब एक भी झूठ नहीं बोले, क्यों, ऊपर से मदद आ रही थी, किस लिए, इखलास की वजह से। आज हम भी बहुत से गुनाह करते हैं, क्यों करते होंगे, इखलास की कमजोरी की वजह से। अल्लाह ने यूसुफ अलैहि सलाम को जिना जैसे कभी जुलूम से बचाया, क्यों बचाया, इखलास की वजह से। इब्राहिम अलैहि सलाम कभी जिंदगी में झूठ नहीं बोले, बड़े हालात आए उनकी जिंदगी, क्यों, इखलास की वजह से। आज अगर हम गुनाह में लतपत हैं तो हम किसी और को दोष ना दें, हमारे इखलास को दोष दें, मेरा इखलास मुझे ये गुनाह करने पर मजबूर कर रहा है। वरना अगर इंसान के पास इखलास होना, कोई गुनाह नहीं करता है, ना झूठ, ना गीबत, ना हराम कमाई, ना लूट मार, कोई गुनाह नहीं, ना कतल गारतगिरी, ना बेहयाई बेशर्मी, कोई गुनाह नहीं करता, क्यों, ऐसा इखलास की वजह से। कौन मदद करता है, मुखलिस बंदे की अल्लाह मदद करता है। शैतान ने अल्लाह से चैलेंज किया था, ऐ अल्लाह आज मैं तेरे दरबार में गुमराह हो गया, जलील हो गया, ये आदम की वजह से ना, कयामत तक मुझे जिंदा रख, मैं इसको बहकाने के लिए मैं तेरे रास्ते पर बैठूंगा और कयामत तक मैं इसके पीछे रहूंगा। अल्लाह ने क्या फरमाया उस वक्त, जा, इजाजत है, लेकिन याद रख कोई अगर मेरा मुखलिस बंदा होगा ना, उसके ऊपर तेरा दाव नहीं चल सकता। अल्लाह पहले ही से प्लान बना के रखा है, पहले ही अल्लाह ने बंदोबस्त किया है, मुखलिस बंदा गुनाह नहीं करने वाला, मुखलिस बंदा शैतान से हमेशा बच के रहेगा। फिर आज हम शैतान के गुलाम हो गए, क्यों, ऐसा इखलास की कमजोरी। काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कितने दिन सोचे बोलना झूठ बोलना, नहीं बोल सके ना, क्यों, इखलास की वजह से। किसने मदद की, अल्लाह ने। 20वां मसला ये निकलता है कि हमेशा अपनी गुजरी हुई जिंदगी के हालात को याद रखना चाहिए। अक्सर लोग क्या करते हैं, पहली सीढ़ी जब चढ़ते हैं जमीन को भूल जाते हैं, दूसरी सीढ़ी जब चढ़ते हैं पहली सीढ़ी को भूल जाते हैं, तीसरी सीढ़ी, जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं ना वो नीचाई को हम भूल जाते हैं। नहीं, कड़वे हालात हमेशा याद रखना,
और अपनी औलाद और मातहतों को हमेशा सुनाते रहना। क्यों? इससे खुद को भी नसीहत मिलती है और अपनी आल औलाद को भी नसीहत मिलती है। सोचिए जरा, ये वाकिया काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मरते वक्त तक याद था, ये जरी सी सुस्ती की वजह से जंगे तबूक से पीछे रहे, उसके बाद काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कभी सुस्ती किए होंगे? मैं बताता हूँ, घड़ी का कांटा बाद में हिलता होगा, ये पहले हिलते होंगे। क्यों? नसीहत मिली ना इनको, जरी सी सुस्ती से 50 दिन का बायकॉट। तो हमेशा अपनी जिंदगी के हालात को याद रखना और बार बार रिपीट करना हुआ क्या, तो बड़ी नसीहत की बात मिलती है हमको भी और हमारी आल औलाद और हमारे मातहतों को भी। ये वाकिया था और इससे अखज करदा ये मसाइल थे। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बड़ा ईमान अफरोज वाकिया हमने सुना है। ऐ अल्लाह, सहाबा का ईमान तुझे पसंद था, अल्लाह उनका सा ईमान हमें भी नसीब फरमा। सहाबा ने अल्लाह दीन की बड़ी ही खिदमत की है, तेरे नबी की भी खिदमत की है, अल्लाह उनकी तमाम खिदमतों को तो कबूल फरमा। अल्लाह वैसा जज्बा हमें भी अता फरमा। अल्लाह ये वाकिया और इस जैसे कुरान और हदीस में जितने भी वाकियात हैं, ऐ अल्लाह उन वाकियात को हमें सुनने समझने और उन वाकियात से हमें नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।